मूलांक 7 वाले लोग जिनका भी बर्थ किसी महीने की 7 तारीख को, 16 तारीख को या फिर 25 तारीख को होता है तो उनका मूलांक नंबर 7 है। 7 नंबर जो है वो किसका है? केतु का नंबर है। एंड केतु नंबर जो है वो विजडम का है, क्योंकि इन लोगों का हेड नहीं होता है। एज यू नो, राहु एंड केतु दोनों, एक का हेड नहीं है, एक बॉडी नहीं है। तो जो हेड नहीं है, इनकी इंट्यूशन पावर, 7 नंबर वालों की इंट्यूशन पावर बहुत ही स्ट्रांग होती है। इसलिए इनको हमेशा अच्छा सोचना है और अच्छा बोलना है। खासकर अपने लिए इनको बहुत ही अच्छा सोचना है और बहुत अच्छा बोलना है, क्योंकि जो चीज़ ये सोचेंगे वो सच हो जाएगा। दैट इज़ वेरी ट्रू। सो 7 नंबर वाले, प्लीज़ टेक केयर and always think positive. Be positive.